दोस्तों इंस्टाग्राम रील्स के अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है सभी लोगों को। ज़्यादातर मुझे ऐसे मैसेज देखने को मिल रहे हैं जो कि मुझसे कह रहे हैं मेरे इंस्टाग्राम पर कि भाई जब भी हम अपनी रील्स वीडियो को शूट करते हैं तो वहाँ पर हमें डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ही वो अपनी वीडियो को शूट करते हैं तो वहाँ पर वो जो लिपसिंग वगैरह कर रहे हैं तो उनके बैकग्राउंड से दूसरी भी आवाज़ आती है, यानी कि साउंड जो आता है वो डबल आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को मैं इस वीडियो के अंदर सॉल्व कराने वाला हूं। अगर आप चाहते हो कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो मेरी इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए लास्ट तक का देखें। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG हेल्प यूट्यूब चैनल। इस चैनल पर हम पर डे इंस्टाग्राम से रिलेटेड वीडियो लाते हैं जिसमें हम आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कराते हैं। और अगर इंस्टाग्राम से रिलेटेड आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आकर के फॉलो करके हमें मैसेज कर सकते हो। हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी हम आपको बताएंगे कैसे वो सॉल्व होगी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि डबल साउंड जो आपका आ रहा है रील्स के अंदर वीडियो शूट करते वक्त, तो उसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पर से जो है हम बैक हो जाते हैं, इंस्टाग्राम से निकलते हैं और हमें जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर। यहाँ पर हम अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर आ चुके हैं। अब थोड़ा सा स्क्रॉल करना है कुछ इस तरह से और यहाँ पर एक आपको जो है एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऐप मैनेजमेंट का। तो यहाँ पर जो है आप ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे। ये ऐप मैनेजमेंट में है मेरे वाले फ़ोन में तो, लेकिन ये अलग अलग फ़ोन में अलग अलग तरीके से होता है। किसी में ऐप मैनेजर होता है, किसी में ऐप्स होता है, अलग अलग तरीके से होता है। तो यहाँ पर मैंने ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक किया, उसके बाद में ऐप लिस्ट पर क्लिक करूँगा यहाँ ऊपर में। अब यहाँ पर जो है हमारी सारी वो एप्लीकेशन आ जाएंगी जो कि हमारे फ़ोन के अंदर इंस्टॉलेड होती हैं, जिनको हम यूज़ करते हैं। तो यहीं पर आपको भी आ जाना है और यहाँ से जो है आपको देख लेना है इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को। ये इंस्टाग्राम एप्लीकेशन आ गई है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, जैसे आप इंस्टाग्राम पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा यहाँ पर स्टोरेज का, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो दो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, क्लियर डाटा, क्लियर कैचे। तो आपको इन दोनों को क्लियर कर देना है। क्लियर करने से पहले आपको याद होना चाहिए आपका पासवर्ड और आपका यूज़र नेम, क्योंकि क्लियर करने के बाद में आपको फिर से इसको दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे आप इन दोनों को क्लियर कर देंगे, बैक आएंगे यहाँ पर और इसको यहाँ से अनइंस्टॉल कर देंगे। इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को यहाँ से अनइंस्टॉल करना है। उसके बाद प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में आपको फिर से इंस्टाग्राम को डाउनलोड करना है और अपनी आईडी को लॉगिन करके इंस्टाग्राम के अंदर आ जाना है। आईडी को लॉगिन करना है इंस्टाग्राम के अंदर आकर के, और जब आप अपनी वीडियो को यहाँ पर शूट करोगे तो आपकी वो डबल वाली जो प्रॉब्लम होगी, डबल साउंड जो आपको देखने को मिल रहा है, वो प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। फिर भी अगर आपकी सॉल्व नहीं होती है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ पर आइए, फॉलो करके मैसेज कीजिए, अपनी प्रॉब्लम बताइए, हम आपकी पूरी वहाँ पर हेल्प करेंगे। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।